पृथ्वी पर पाए जाने वाले ऐसे जीव जो कि डायनासोर से भी पहले इस धरती पर मौजूद थे और आपको जानकर हैरानी होगी कि वो आज भी इस धरती पर जिंदा हैं। नंबर 1, हॉर्सशू क्रैब। दोस्तों, अनोखी प्रजाति का ये समुद्री केकड़ा दुनिया के सबसे प्राचीन जीवों में से एक है। इसके सबसे पुराने फॉसिल साल 2008 में कनाडा में मिले थे, जो कि करीब 450 मिलियन साल पुराने थे। ये केकड़ा आज भी इस धरती पर मौजूद है और इसके खून से कई तरह की मेडिसिन बनती है, इसीलिए इसका बहुत ज्यादा शिकार किया जाता है। नंबर 2, जेलीफिश। साइंटिस्ट के अनुसार जेलीफिश का जन्म डायनासोर से लाखों करोड़ों साल पहले हुआ था और ये आज भी इस दुनिया में मौजूद हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जेलीफिश की ज्यादातर प्रजातियां इमॉर्टल यानी अमर हैं और जब तक इन्हें कोई जीव खा नहीं लेता तब तक ये नहीं मरती। वैसे दोस्तों, क्या आपने कभी जेलीफिश को रियल में देखा है? कमेंट करके जरूर बताना।